यदि आप फ़ोन पर किसी व्यक्ति से बात करते हैं या फिर आप गाना सुनते हैं अपने मोबाइल में, तो दोस्तों आपको आवाज़ कम आती होगी क्योंकि फ़ोन जैसे-जैसे पुराना होता जाता है तो हमारे फ़ोन में आवाज़ कम आने लगती है। अब उसकी 2 कारण हो सकते हैं दोस्तों, एक तो या तो मोबाइल का स्पीकर खराब हो गया है या फिर दोस्तों मोबाइल के स्पीकर में कोई कचरा भर गया है दोस्तों। तो इसके कारण दोस्तों हमारे मोबाइल में आवाज़ कम आने लगती है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे दोस्तों यदि आपके मोबाइल में कचरा भर गया है, पानी भर गया है, तो आप उस कचरे को और पानी को बाहर निकाल सकते हैं घर बैठे-बैठे। और दोस्तों यदि आपके फ़ोन में आवाज़ कम आती है, बहुत ही कम आवाज़ आती है, तो उस आवाज़ को मैं बूस्ट करके भी दिखाऊँगा दोस्तों। आप अपने मोबाइल में आवाज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं और दोस्तों वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। इतनी आवाज़ बढ़ा सकते हैं दोस्तों कि आपके फ़ोन का स्पीकर भी फट सकता है, यानी कि मोबाइल का स्पीकर खराब भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊँगा कितनी आवाज़ आपको बढ़ानी है जो आपके लिए सूटेबल होगी। तो वीडियो पूरी देखिएगा, एंड तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। यदि आपने एक भी स्टेप स्किप कर तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। और ऐसी नई-नई ट्रिक्स सीखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप वॉल्यूम लिख दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोगों के मेरे पास में मैसेज आए थे, कमेंट्स आए थे वीडियोज़ पे कि हमारे मोबाइल में आवाज़ बहुत कम आती है। तो मैं आपको बता देता हूँ आपके फ़ोन में आवाज़ कैसे बूस्ट कर पाएँगे आप और कैसे आपके फ़ोन में यदि स्पीकर में पानी चला गया है या कचरा चला गया है तो उसको निकाल पाएँगे। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। आपके फ़ोन में ये मान के चलिए कि 200, 300, 500% तक आवाज़ बढ़ जाएगी। इतनी भी आवाज़ बढ़ जाएगी दोस्तों कि आपके फ़ोन का स्पीकर भी फट सकता है यदि आप चाहेंगे तो। इतनी आवाज़ भी मैं आपको बढ़ा करके दिखा सकता हूँ। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो हम यहाँ पे ये जो पानी या कचरा भरा हुआ है स्पीकर में, ये निकाल करके बताएँगे दोस्तों। तो आपको आपके फ़ोन में यहाँ पे जो गूगल एप्लीकेशन है, उसमें चले जाना है। उसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है, फिक्स माई स्पीकर। ये आप सर्च कीजिएगा। जैसे आप ये सर्च करेंगे, यहाँ पर ये जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वेबसाइट दिखाई दे रही है, इस पे क्लिक करना। अब जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफ़ेस आपको दिखाई देगा। अब दोस्तों आपको कचरा निकालना है, तो कचरा कैसे निकलेगा? दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपके फ़ोन में एक पानी की ड्रॉप दिखाई देगी। यहाँ आप देखिए मैं दिखाता हूँ, ये पानी की ड्रॉप आपको दिखाई दे रही है। अब जैसे ही आप इस ड्रॉप पे क्लिक करेंगे ना, तो दोस्तों यहाँ पर जो स्पीकर में पानी भरा हुआ है, वो इतनी तेज़ वॉल्यूम करेगा दोस्तों, इस पे क्लिक करने के बाद इतनी तेज़ इंटेंसिटी के साथ में यहाँ पर आवाज़ आएगी कि यहाँ पे वाइब्रेशन होगा और वाइब्रेशन के कारण और हाई इंटेंसिटी के कारण दोस्तों यहाँ पे पानी या कचरा जो भी होगा वो सब बाहर निकल जाएगा। अब दोस्तों उस आवाज़ को बंद करने के लिए आपको वापस से इस पे क्लिक करना होगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे पहले मैं वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ, आप सुनिएगा दोस्तों। तो जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया, तो यहाँ पे वाइब्रेशन हाई इंटेंसिटी के साथ में एक यहाँ पे आवाज़ निकली थी दोस्तों इसमें से, ठीक है? आवाज़ निकलने के बाद में जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया, तो वो आवाज़ बंद हो गई। तो ऐसे आपको 2-3 मिनट तक यहाँ पे इस पे क्लिक करना और 2-3 मिनट तक आपको आवाज़ निकालना है दोस्तों। तो जिससे आपके यहाँ पे फ़ोन का पानी जो भी भरा हुआ है, वो सब बाहर निकल जाएगा। तो ये काम आपको कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। अब प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। ये आप यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा और सर्च करने के बाद में ये जो एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है वॉल्यूम बूस्टर साउंड, इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड या इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद ओपन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ आप देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पे बूस्ट ये लिखा हुआ है बूस्टर, तो ये ऑन रहेगा, ऑन नहीं है तो आप इसको ऑन कर लीजिएगा। और यहाँ पे ये जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, तो इस तरीके से आप 100% यहाँ पे बूस्ट कर दीजिएगा। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं 125% आप बूस्ट कर सकते हैं, 150% बूस्ट कर सकते हैं और पौने 200% आप बूस्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम भी आप बूस्ट कर सकते हैं। ठीक है गाइस, आप यहाँ पे ये जो गाना दिखाई दे रहा है, तो गाना सुनकर भी आप यहाँ पे अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी आवाज़ बढ़ी हुई है दोस्तों। ठीक है, और यहाँ लिखा हुआ है ऑटो इनेबल बूस्टर ऑन ऐप स्टार्ट, तो इसको आप ऑन कर देना। इससे क्या होगा कि जब भी आप कोई एप्लीकेशन यूज़ करेंगे तो वो यहाँ पे ऑटो स्टार्ट हो जाएगा, यानी उसकी जो आवाज़ है ऑटो स्टार्ट बूस्ट हो जाएगी। यहाँ लिखा हुआ है ऑटो स्टार्ट बूस्टर ऑन डिवाइस रिबूट, तो इसको भी आप ऑन कर देंगे। तो जब भी आप अपने मोबाइल को रिबूट करेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है
दोस्तों अपने आप ऑटो स्टार्ट हो जाएगी, यानी ऑटो स्टार्ट होने के कारण आपके फ़ोन की आवाज़ बढ़ जाएगी। बूस्टर स्विच इन नोटिफ़िकेशन बार, तो आप इसको चाहे ऑन करिए, चाहे ऑन मत करिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इससे। बस इतना सा काम आपको करना होगा। यहाँ पे 3 डॉट पे जाएँगे तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है, तो इसको आप रहने दीजिएगा और बस ये जो मैंने आपको सेटिंग बताई है, इस सेटिंग को आप फ़ॉलो कीजिएगा। इसके बाद में देखिएगा दोस्तों आपके फ़ोन की आवाज़ इतनी बढ़ जाएगी, आप गाना सुनेंगे तब भी बहुत अच्छी आवाज़ आएगी दोस्तों। और यदि कोई व्यक्ति आपको कॉल करेगा तो वो रिंग की आवाज़ आती है ना, वो भी बहुत तेज़ आवाज़ आएगी। एक बार आप ट्राई करके देखिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा यदि आपके फ़ोन में बहुत कम आवाज़ आती है तो। तो ऐसी जानकारी, ऐसी ट्रिक्स तो मैं आपको डेली देता रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में वॉल्यूम लिख दीजिए।